परेशान हो अगर मुसलमान मायूसी का शिकार हो तो फिर इसमें यह है कि उसका ईमान कमजोर हो गया उसका तवक्ल नहीं रहा रब तला पे एक हदीसी मुबारक जिसका मफहूम है कि सहाब कराम का सहाब याद का रबला की पर कितना यकीन था और वो कैसे यकीन रखा करते थे खातून जन्नत रद्ल तहार आप एक दिन बीमार हुई और कुछ ज्यादा ही बीमार हो गई तो फिर आपने हज़रत अलीदा शेर खुदा करमल तजह करीम आपको कहा क्या कह अली आज ना अनार खाने का दिल कर रहा है हालांकि खातून जन्नत ने कभी भी किसी चीज की फरमाइश नहीं की तो शेर खुदा ने अर्ज की के आपने कभी भी मुझे कोई फरमाइश नहीं की कुछ तो फरमाइश करें तो खातून जन्नत ने आगे से कहा कि ए अली अनार खाने का दिल कर रहा है अनार ले आते तो हजरत अली अलीजा जेब में एक दिनार है आपने वो एक दिनार पकड़ा और बाजार गए अनार खरीदा एक अब अनार खरीद के वापस आ रहे हैं तो रास्ते में मांगने वाले ने सवाल कर दिया कि रब तला के नाम पर दे दो वो भूख की वजह से बिल्कुल न ढाल था लहजा टूटा हुआ था होंठ खुश्क थे उसने सवाल किया कि रब तला के नाम पर दे दो तो हज़रत अली तदा शेर खुदा आपने बिना कुछ सोचे समझे आपने बिना कुछ सोचे समझे कि एक अनार है जेब में और पैसा भी नहीं है दिनार और नहीं है वो मांगने वाले को रब तला के नाम पर मांगने वाले को एक अनार दे दिया कि जा रब तेरा भला करे, खुद देते हैं और खुद ही कहते हैं कि मंगतों का भला हो ये अहले बैत की शान है तो आपने वो अनार उस मांगने वाले को दिया और वापस अपने घर को आए जब दरवाज़ा अंदर क्रॉस करने लगे जब अंदर जाने लगे तो बोझल कदम में बड़े आराम से आ रहे हैं अंदर तो ख़ातून जन्नत ने देखा और फरमाया कि अली इस तरह क्यों आ रहे हो रब तला के नाम पर किसी ने मांग लिया ना आपसे और आपने दे दिया है आ जाए मेरा रब बहुत बड़ा करीम है वो एक के बदले दस देगा वो देगा अली आके बैठ जा हजरत तो अली आप बैठे ही थे कि दरवाजे पे दस्तक हुई तो आपने जाकर देखा कि एक सहाबी रसूल आए और आकर ना नौ अनार पेश किए कितने नौ अनार और अर्ज की मुर्तजा ये आका करीम लेखी सलात व सलाम ने आपके लिए अनार भेजे हैं तो आपने जब देखे ना कि नौ अनार हैं तो आपने बोला नहीं ये हमारे नहीं है कहने लगे नहीं आपका नाम लेकर ही उन्होंने फरमाया है कि ये जाकर मेरी बेटी के घर दे के आओ ये आपके हैं नहीं ये मेरे नहीं हो सकते क्योंकि मेरे इसलिए नहीं हो सकते कि राबोता ने फरमाया है कि जो भी बंदा मेरे रास्ते में जो खर्च करता है उसी के मिसल दस गुना ज़्यादा मैं उसको अता करता हूँ अगर मेरे होते ना तो दस होते ये नौ हैं ये मेरे नहीं हो सकते तो वो साहब रसूल जो थे उन्होंने जेब से दसवां अनार निकाला और उसमें शामिल करके बोला मुर्तजा मैं तो आपका इम्तिहान ले रहे था आका करीब ले सलाह व सलाम ने आपके लिए दस के दस ही भेजे थे तो ये यकीन था उनका कि हम रब तला के रास्ते में खर्च कर रहे हैं रब तला हमें देगा लेकिन हमारा यकीन नहीं है मायूस हर बंदा आज हर दूसरा बंदा मायूस है हर दूसरा बंदा परेशान है जिसको भी पूछो हाँ जी हजरत कैसे हाल है बस जी अलाम साहब ना पूछे जी बड़े परेशान हैं हालात बड़े टाइट हो गए हैं क्यों भाई ये मुसलमान मुसलमान की ज़ुबान पर ये लफज ना जेब नहीं देते रब तला की बारगाह में आओ और रब तला की बारगाह में आके बार बार ये अर्ज करो कि बारी ताला तू ही हमारा रब है तुझसे हम मांगेंगे और तू ही हमें अता करेगा और वो रब तला अता फरमाता है और ये तो उम्मत महम्मद ही है इस पर तो रबाल ने करम ही बड़े फरमा रखे हैं